Namaste and welcome to Pioneers of Storytelling. Today, I'm going to take you 33 years down the memory lane. There used to be an iconic mythological series that we were all addicted to and watched it every Sunday morning. Those Sunday mornings when the streets across the nation were empty because everyone was glued to Main Samay Hoon. Everything about the show was brilliant. But for me, there are three aspects that I recollect the most. The enchanting smile of Nitish Bharadwaj, who had played Shri Krishna, the mega war sequences, and the wicked laughter and the cleverly crafted dialogues of Shakuni Mama. Bahanji, kya chahiye tumhe? No, khushi Bahanji. No! Hats off to Goofy Paintel, who played the main antagonist so brilliantly that till date we cannot think of any other face that can relate with Shakuni Mama. Above and beyond, he was also the casting director, associate director, and the production designer of Mahabharat. So welcome again and let's together chat with Shakuni Mama and know a little more about the actor, director, and lyricist Goofy Paintel. Namaste and thank you so much for coming on my show. Namaste ji. Good to come on your show and lovely talking to you. You know, when we were kids, there used to be a joke floating about Ramu and Shamu traveling in a train who start conversing. So Ramu begins with, "Where do you live?" To which Shamu says, "Mumbai." So Ramu is surprised. He says, "Oh, even I live in Mumbai." And then it goes on, where in Mumbai, which building? And ultimately it ends with, "Are, hum to bhai hain." So our conversation yesterday was something quite similar. I mean, I'm here in Brussels and you are in Bombay. But somehow ultimately we realized that we were living in the same complex in Bombay. We were neighbors and we never knew that. Yahan Ramu and Shamu meet Sita and Geeta. और मैं यहाँ बेल्जियम में हूँ, आप बॉम्बे में हो, और हमें पता चलता है कि हम तो नेबर्स हैं वहाँ। Imagine, I could never, I was telling my daughter-in-law, I said, look at, this is, you know, world is round, and कहाँ हमारी पड़ोसन और कहाँ पर जाके बात कर रही है हमसे। There's a lot for me to ask and you to share, so let's begin with Mahabharat. The making of the mega series Mahabharat must have been a major task and the pre-production must have taken a while. So were you part of the series right from the concept stage? Yeah, right from the beginning. I joined BR Films as a technician in 1978 during the making of Burning Train. So in the 80s, I had already started, you know, associating them in direction, and plus I handled all the advertising department, which was commercial department, and we used to make maximum Lux toilet soaps films, you know, with the Indian heroines, and so that I was handling. And then I started handling the casting for films for television when it came into existence, and that's how the journey started. Actually, I had joined the film industry in 74 only with Mr. Rahul Dravid, his father, H.S. Dravid, starting way back with Laila Majnu, if you remember, Rishi Kapoor's second film. So I was assistant then to them. And then for a year and a half, I was also associated as assistant with Mr. Raj Kapoor. Then during Burning Train, when I was playing a small role, minor role with Vinod Khanna as his assistant engineer, I just told my wish to Mr. Ravi Chopra that I want to join the film company and I want to join and serve you as a technician. And you were talking about preparation. The preparation took us 4.5 years. We started in 84 and we released in October 2nd, 1988, which you can calculate 4.5 years, we took only in preparation. In fact, मैंने तो फिल्मालया स्टूडियो तो वो मैंने 9 से 10 महीने तक सिर्फ ऑडिशंस के लिए
बुक करके रखा हुआ. Is it true that actors like Juhi Chawla, Govinda and Jackie Shroff were also considered for the lead roles? Yeah. They were tested also. They were absolutely ready. ये था कि अब जैसे जूही चावला को सिलेक्टेड स्टैंप लग गई थी एकदम, शी वाज प्लेइंग द्रौपदी. लेकिन उसको QSQT क्यामत से क्यामत मिल गई, तो हमने बोला भाई प्लीज आप इधर मत आइए, ये छोटा स्क्रीन है, आप बड़े स्क्रीन में चाहिए, सिनेमा इज मदर. तो हमने उनको बोला सिनेमा माँ में जाओ, बच्चे को रहने दो, अभी टीवी में मत आओ. इसी तरह गोविंदा, ही वाज टोटली साइंड फॉर टू प्ले अभिमन्यु. फिर अभिमन्यु, फिर उसको भी पिक्चर मिली इल्जाम करके, और एक दौर मिली उसको लव 86 और समथिंग. सो ही वेंट अवे, ही वाज आल्सो एडवाइज्ड टू गो. इसी तरह चंकी पांडे अभिमन्यु के लिए, जैकी श्रॉफ, he was very much dying to do Arjun's role. लेकिन उसके पास इतनी continuous dates नहीं होती थी, हमने कहा कम से कम 15 दिन हमको महीने में चाहिए, which was not possible for him because he had come into limelight, Were Dilip Kumar and N.T. Rama Rao considered for the role of narrator? Yes, they were considered. Mr. Dilip Kumar, Mr. Shatrughan Sinha, N.T. Rama Rao, Mr. Amitabh Bachchan, they were considered. I love this concept of samay. So what was the story behind this unique idea of samay? One fine day, Mr. Dr. Rahi Masoom Raza, wo ye idea leke aaye. He said, I've got a beautiful idea. Hum kisi character ko nahi rakhte. Hum samay ko character banate hain. हे मानव, यदि अपने वर्तमान और भविष्य का सामना करना है तो कुरुक्षेत्र की ओर मुंह करके खड़ा हो जा और स्वयं नारायण से अपने उन प्रश्नों के उत्तर सुन जो सदैव से तुझे परेशान करते चले आ रहे हैं. इट इज द थिंग विच इज सीइंग एवरीथिंग थ्रू द एजेस, चाहे वो द्वापर युग हो, सतयुग हो, यहाँ कलयुग हो, कुछ भी है, उसने देखा है. समय इज ऑल प्रिवेलिंग, एवरी टाइम ही इज देयर, इट इज देयर. तो हेंस ही वाज अरीश बिमानी, एंड यू नो ही वाज नॉट राइटिंग प्रीवियसली, बट सिंस ही वाज अ पार्ट ऑफ द टीम ऑफ बीआर फिल्म्स, मिस्टर राही, डॉक्टर राही मासूम रजा, पीपल वर अपोजिंग के वो मुस्लिम है इसलिए लिखेंगे नहीं, क्या लिख लेंगे, इनको महाभारत का क्या ज्ञान होगा. बट वेन ही ब्रॉट दिस, देन मिस्टर चोपड़ा वॉज डिटरमाइंड के मैं अगर लिखवाऊंगा तो डॉक्टर राही मासूम रजा से ही लिखवाऊंगा, जो इनसे बेटर अंडरस्टैंडिंग किसी की नहीं हो सकती. जिस आदमी ने मुझे समय दिया है, he will write. Then there was protest. बहुत जगह पे हिंदू मुस्लिम की बात चली. Then Dr. Rahi very proudly said, he said call for press conference. So press conference बुलाई गई, उनमें कहा गया कि आप अपने बड़े बड़े हिंदू जो है विद्वानों को लेके आ जाइए, मेरे साथ गोष्ठी कराइए, and let's have a competition of Hindu mythology. सबको चित कर दिया उन्होंने अपनी बातों में. ही वाज सो कॉन्फिडेंट बिकॉज उन्होंने आधा गांव, टोपी शुक्ला, ऐसे कम से कम ढेरों नॉवेल्स लिखे हैं, प्लस उन्होंने गजल और गाने इतने, गीत इतने सुंदर लिखे हैं. ही इज गॉट डीप नॉलेज ऑफ हिंदी. आप देखिए, आप जब आप डायलॉग सुनते हैं तो आपको ये पता ही नहीं लगता किसने लिखे हैं, इतने खूबसूरत हैं. द बेस्ट पार्ट ऑफ महाभारत इज डायलॉग, बिकॉज व्हेन वी डिलीवर ऐसे लगता है जैसे बखन व्हिच यू वर इंसिस्टिंग फॉर मी टू डू. आज मूड नहीं था वो आगे आएगा.
Even the actor who played Bheem has a very interesting background. He was a hammer throw champion who had won medals in Asian Games and Olympics. Bheem was, was suggested to us by Puneet Sir, who didn't want to play Bheem. Puneet Sir was almost selected as final. तो वो करना नहीं चाहता था. वो कह रहा था मैं तो भैया मैं दुर्योधन नहीं चाहता हूँ. अदरवाइज आई विल नॉट डू. ही वाज वेरी एडमेंट टू डू दुर्योधन. तो उसने फिर भीम को बोला कि यू गो टू गुफी साहब, यू गो टू चोपड़ा साहब, दे आर मेकिंग. एज सून एज आई सॉ हिम, तो लाइक आई सेड के वो कहाँ से शुरू होता है कहाँ खत्म होता है इतना पता नहीं लगता है. इतना बड़ा जायंट आ गया मेरे छोटे से कैबिन में. So I was surprised, and that's how. When I took him, Mr. Chopra also got up from his chair. Oh, he took Bheem. So it was without any competition, he was selected. Or jaise, you know it, Bheem and Hanuman are always Punjabis. So that's how. So unki to audition bhi lene ki zarurat nahi padi. He and Daraji, both being, very tough guys, real tough guys, Iron Man ekdom, lekin very nice. Andar se ekdom, jaise sweetest jo hota hai na human being, they are that. Very, very beautiful, very lovely person. No, I had directed one scene where Bheem and Hanuman, they meet at a spot. फिर वो दर्शन देते हैं हनुमान भीम को. There is a particular, आप अगर देखिएगा महाभारत, बंदर एक रास्ते में लेटा हुआ है और उसकी पूंछ जो है वो पूरी स्प्रेड हुई है. एंड इट इज सो ह्यूज कि भीम आता है तो वो कहता है कि बंदर पूंछ हटा. वो कहता है मैं नहीं हटाऊंगा, तू हटा ले. काफी देर बहस होती है, देन ही अंडरस्टैंड्स यू आर सुपर समबडी वेरी बिग, यू नो. एंड देन ही सेज कि दर्शन दीजिए बिकॉज मुझे समझ आ गई कि आप बंदर तो नहीं है, आप जो है डेफिनेटली हनुमान जी है. देन ही गिव्स दर्शन. कृपया अपनी पूंछ हटाइए. सुना नहीं, कृपया अपनी पूंछ हटाइए. पूंछ हटाइए. अरे राम का नाम लो भाई, मुझे विश्राम करने दो. ये हनुमान का मैं बता रहा था. इट वाज वेरी फनी कि व्हेन वी वर डायरेक्टिंग तो हनुमान जी दारा सिंह बंदर के भेष में लेटे हुए हैं, पूंछ बहुत बड़ी सी आगे है. तो वी वर शूटिंग एट फिल्म सिटी. फिल्म सिटी में एक छोटा सा झरना सा था, उसके आगे मैंने ये सेटअप लगाया हुआ था. तो भीम जी आते हैं, भीम कांट क्रॉस, तो वो बोलते हैं बांद्रा. अब दोनों पंजाबी में बोल रहे हैं और बांद्रा पूछ हटा. वो कहते हैं मैं नहीं हटाऊंगा, तेरे में ताकत है तो तू हटा ले. वी वर यू नो एट दिस आई वाज एंजॉयिंग बीइंग पंजाबी. आई कुड डिसेंड दूसरे सब्जेक्ट के थी तो बड़ा मजा आया क्योंकि वो बाद में डबिंग में एकदम बढ़िया कर दिया हम लोगों ने, बहुत बढ़िया हो गया. लेकिन इट वाज दैट टसल बिटवीन टू पंजाबीज एंड दैट टू दोनों पहलवान, बहुत खूबसूरत सीन, बहुत अच्छा आया था और दैट वाज वेल वर्थ इट. ओ कंदे जी, ओ तेरे सी, आप मुझे अनुमान हुआ कि आप तो हनुमान है. दोनों पंजाबी बोल रहे थे, बड़ा अच्छा लग रहा है. समथिंग गुड. एंड ही इज अ डैम गुड फ्रेंड. अभी भी हम लोग रोज बातें करते हैं, भीम पाजी से बात करते हैं. ही इज वेरी वेरी चार्मिंग गाय, नाइस गाय. ओके, लेट्स कम बैक टू माय फेवरेट कैरेक्टर फ्रॉम महाभारत, शकुनी मामा. अब महाराज अब मैं अपने आप को ताव लगाता हूँ. महाराज युधिष्ठिर दाव पे भांजे दुर्योधन. Would you agree that Shakuni Mama's popularity was so immense that even today people know you more as Shakuni Mama rather than Goofy Paintel? Yeah, that's the success of character.
कि मैंने करेक्टर अच्छा निभाया एंड पीपल एंड दैट्स हाउ आई एम गेटिंग वर्क आल्सो बिकॉज ऑफ दैट रीजन और आई एम प्राउड ऑफ इट बिकॉज कई बार गालियां भी बड़ी मिलती हैं और प्यार भी बहुत मिलता है सो इट इज बोथ वेज और यस आई हैव एंजॉयड दिस जर्नी एंड इट हैज गिवन मी रिकॉग्निशन. होता क्या है, एक हॉलीवुड एक्टर बहुत बड़ा था जिसको ऑस्कर मिला, उसने ये कहा था कि देखिए किसी भी तरह एक एक्टर को एक चांस सिर्फ जिंदगी में मिलना चाहिए टू प्रूव वॉट एवर गुड बैड और अगली, जो भी अगर एक एक कैरेक्टर वो अच्छी तरह निभा जाए तो दैट देन कैरीज हिम थ्रू आउट लाइफ टाइम यू नो, फिर देन उसके सहारे बिकॉज देन प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स ऑडियंस दे ऑल हैव फेथ इन यू कि आपने एक्स रोल किया था उसमें आपने बहुत अच्छा किया था तो ये भी निभा पाओगे, ये तो विच मीन्स के उनको यकीन हो जाता है कि हाँ वी कैन पोर्ट्रेट, अगर हमने वो कर लिया तो ये भी कर सकते. कल क्या हुआ, कल मैं मम्मी से कह रही थी कि मैं गुफी पेंटल का इंटरव्यू कर रही हूँ, माय मॉम इज इन बड़ौदा, सो शी से दाम तो सुना हुआ है, फिर मैंने कहा शकुनी मामा, अरे बिल्कुल ध्यान आ गई शकर, तो हो जाता है ना. एज अ कास्टिंग डायरेक्टर डिड यू चूज योरसेल्फ टू प्ले शकुनी मामा? नो आई डिडंट. उससे पहले फॉर्चुनेटली फॉर मी क्या हुआ था कि इससे पहले एक सीरियल हमारा बना था, मिस्टर चोपड़ा did a very lovely serial called Bahadur Shah Zafar, the last Mughal king. If you go to YouTube, aapko wo dekhega, the last Mughal king, Bahadur Shah Zafar. To usme I played a Britisher called Metcalf, who was the resident of India in Delhi. Uske naam ki abhi bhi roads hain, Metcalf Road, and that role was appreciated so much throughout ke unhone mera unhone selection khud hi kiya that now Shakuni you will only play. Shakuni was a very complex character. I mean, he was the main villain, the mastermind behind the Kurukshetra war, but there's also a truth that circumstances have made him what he was, and somewhere within he was an emotional person. Now you know this character in and out, so what do you think about that? कौन से भाई को अच्छा लगेगा कि उसकी बहन अच्छी बनी है, हु इज अ वेरी लवली प्रिंसेस हु इज इन हर प्राइम ऑफ यूथ और उसकी शादी हो रही है, डेफिनेटली प्रिंस के साथ हो रही है, युवराज के साथ हो रही है, बट ही इज ब्लाइंड और ऊपर से उसने अपने आप को ब्लाइंड फोल्ड कर लिया है, सो ही टुक एन ओथ, उस वक्त उसने ये प्रण किया कि मैं तो इनको डिस्ट्रॉय कर दूंगा. व्हाट नॉनसेंस, आई मीन हाउ कैन, जस्ट बिकॉज वी आर अ स्मॉल किंगडम, तो हमारे ऊपर इतना जोर डाल के भीष्म पितामह, तो ही वाज वेरी एंग्री ऑन भीष्म पितामह एंड दैट्स हाउ उसका मैं अभी सिंस इट हैज कम टू दैट मैं आपको डायलॉग सुनाता हूँ उसकी भड़ास पता लगती है फिर के. गंगापुत्र भीष्म कम्स टू गंधार और प्रपोज करते हैं कि यार आप जो है अपनी पुत्री का विवाह हमारे धृतराष्ट्र के लिए कर दीजिए. तो वो भड़क जाता है, ही कांट बियर इट, ही सेज नहीं गंगापुत्र नहीं, ये तुमने क्या कह दिया, ये कहकर तुमने ना केवल गंधार का अपितु मेरा अपमान किया है, गंगा पुत्र बेना मेरी प्रिय बहन गांधारी के लिए तुम्हें नेत्रहीन धृतराष्ट्र ही क्यों सूचा, महाराज पांडु क्यों नहीं सूचे, अरे मेरी बहन के जीवन में उसका चंद्रमा उदय हुआ तो क्या और ना हुआ तो क्या, उसका जीवन तो सदैव अंधकार में ही डूबा रहेगा ना गंगा पुत्र. मैं तुम्हें कभी क्षमा नहीं करूंगा, कभी क्षमा नहीं करूंगा. मैं जब जब राजभवन जाऊंगा और अपनी कमल नयनी बहन को देखूंगा तो मेरा क्रोध अपने लंबे लंबे नखों से मेरा
हृदय खरोचने लगेगा गंगा पुत्र, खरोचने लगेगा, और तब मैं प्रतिशोध की अग्नि में चलने लगूंगा। उसी प्रतिशोध की अग्नि में मैं तुम्हारे हस्तिनापुर को जलाकर राख कर दूंगा, सर्वनाश कर दूंगा, सर्वनाश। सो दैट वाज हिज, यू नो, हिज एंगर। गॉड, यू आर सो गुड। कुछ ज्यादा ही तंग कर रही हूं मैं आपको, बट एक और डायलॉग सुना दीजिए। अरे यार, ऐसा मत करो यार। भांजे दुर्योधन, भांजे ये दिन तुम्हें कैसे लग रहे हैं? भांजे, अब तुम्हारे और तुम्हारे युवराज पद के बीच केवल 3 दिन की दूरी है भांजे, और ये दूरी कोई दूरी नहीं होती। यदि तुम चाहो तो इस तीसरे दिन को हाथ बढ़ा के छू सकते हो जो तुम्हारे भविष्य का द्वारपाल बनने वाला है। आंखें मूंद करके कल्पना करो भांजे, जब राक्ष ग्रह दाएं दाएं चल रहा है, और वो पांचों कुंती पुत्र इधर से उधर, उधर से इधर, एक चूहे की भांति भाग रहे हैं, परंतु उन्हें बिल नहीं मिलेगा क्योंकि पुरोचन ने बिल बनाया ही नहीं। बाबारा, वाओ, आप कुछ ज्यादा ही अच्छे एक्टर हो, वो भी इतने सालों बाद। You have assisted renowned directors like H.S. Rawal, Rahul Rawal, B.R. Chopra, Ravi Chopra and Raj Kapoor. And when we talk about Mahabharat, you were also the associate director for Mahabharat. I know of this brilliantly conceived and directed scene that you had directed, where Arjun is playing the Mridangam and Bheem attacks Kichak. So can you talk about that? No, that was frustration of... भीम एंड अर्जुन, और अर्जुन को हमने मृदंग दिया था बिकॉज एट दैट टाइम ही वाज प्लेइंग ब्रिनल्ला, तो ब्रिनल्ला वाज गुड एट डांसिंग एंड ये मृदंग बजाने में, तो उसको हमने ये दे दिया, और भीम तो मार रहा ही था अपने हाथों से, तो उसमें रिदम पैदा करने के लिए, सो दैट जोश आने के लिए, एंड दैट इंसिडेंटली सीन वाज आल्सो डायरेक्टेड बाय मी। तो मैंने अर्जुन के अंदर की आग की जो बड़ास थी, उसके लिए मैंने फायर सामने रख के कैमरे के, तो उसकी फायर को मैंने बताया था, एंड मृदंगम जोश से वो जब बजा रहा है तो उसके उसके अंदर के प्रतिशोध की अग्नि जलते हुए वो अच्छी तरह से दिखती है ऑडियंस को, तो दर्शकों को वो बहुत अच्छा लगा था। वो मस्त है, पागल हुआ हुआ है, और उसकी रिदम के साथ भीम मार रहा है कीचक को, एंड दैट्स हाउ इट वाज। इफ यू लुक बैक, कैन यू रिकॉलेक्ट एनी एनेक्डोट्स रिवॉल्विंग अराउंड द पॉपुलैरिटी ऑफ शकुनी मामा? लॉट्स ऑफ देम। लाइक एट दैट टाइम द ओनली सोर्स ऑफ जजिंग द पॉपुलैरिटी वाज फैन मेल, तो डाकिये बहुत फैन में लेके आते थे, हमारे वो गोनी होती ना, लिटरली गोनी में 200 चिट्ठियां एक एक दिन में, ईच ऑफ अस ऑल दोज पॉपुलर आर्टिस्ट, तो हम लोगों के पास काफी चिट्ठियां आती थी। उसमें एक चिट्ठी बड़ी गजब की आई थी, और वो था कि इट वॉज पोस्ट कार्ड, यू नो, वो पोस्ट कार्ड में लिखा था, अबे शकुनी मामा, तू अपने आप को समझता क्या है? सॉलिड वार्निंग, अबे शकुनी मामा, अबे लंगड़े, तू अपने आप को समझता क्या है? तूने हमेशा अपने भांजों को उल्टा सीधा पाठ पढ़ाया, हमारे पांडवों को हमेशा मात दी, तूने कभी कृष्ण भगवान की नहीं बात मानी, तूने द्यूत करा दिया, यहां तक कि तूने वस्त्र रण करा दिया, और ऊपर से तेरी इतनी हिम्मत के तूने युद्ध करा दिया, महायुद्ध करा दिया। अगर अगले हफ्ते महायुद्ध बंद नहीं हुआ ना टीवी पे, तो हम आके दूसरी टांग तोड़ देंगे देवी। तो इट वॉज पक्का वार्निंग के गुफी, तू सरदार हट जा यहां से, नहीं तो तेरी दूसरी टांग तोड़ेगी। एक बार तो एक और चिट्ठी आई थी मुझे कि आप मुझे रिटर्न 4200
₹20 भेज दीजिए। व्हाट कहते हैं, आपका सीन चल रहा था, मेरा पड़ोसी आया हुआ था मेरे घर में टीवी देखने, और जब आपका सीन आया और आपने खींच भांजे का और वो जूत जीत लिया, तो मेरे पड़ोसी ने मेरी ही हॉकी से मेरा टीवी तोड़ दिया। तो दिस मच इज द कॉस्ट ऑफ टीवी, आप मुझे रिटर्न मनी ऑर्डर भेजिए। ऐसे ऐसे लोग भी, और ऐसा भी हुआ है कि मैं और भीष्म पितामह एक बार गुजरात से आ रहे थे और हमारी जो रियल ट्रेन थी वो मिस हो गई थी, प्रोग्राम जरा लेट चला, एंड ऑर्गेनाइजर बोला सर ये एक दूसरी ट्रेन आ रही है, उसी तरफ जा रही है बॉम्बे। तो हम बैठ गए तो अब भीष्म पितामह को तो सीट दे दी लोगों ने, मेरे को दे दी काफी दूर। 2 घंटे तक खड़ा रखा, उसके बाद तरस आया उनको, नहीं ये दुष्ट है, ये बहुत मक्खार है, इसको मामे को नहीं देती। तो ऐसा भी हुआ है। उन दिनों में तो ऐसा था ना कि टीवी जो होता था बॉक्स, उसके ऊपर बकायदा अगरबत्ती ये वो रख के, उसको हार चढ़ा के, जूते बाहर रख के, दैट काइंड ऑफ यू नो रिस्पेक्ट वाज देयर। Recently, I've learned something new about you, and I'm sure, like me, many wouldn't be aware that you are also a lyricist, and you've written many Bollywood songs. Not many, but yes, quite many albums have come, and some TV and some film mein bhi aaye hain gaane. But yes, I do write. I am passionate about my writing. नैनों के दर्पण में छवि मनोहर सांवरिया के, दिस इज माय बुक, दिस इज कॉल्ड कुछ लकीरें टेढ़ी मेढ़ी सी। अरे वाह, कुछ लकीरें टेढ़ी मेढ़ी सी, तो ये मैंने अपनी बायोग्राफी एंड आई रिटन सम, तो जो भी टेढ़ा मेढ़ा लिखता हूँ वो मैंने लिखा है। सो कैन यू रीड समथिंग फ्रॉम दैट? हाँ, तो देखिए किताब में से कुछ कविता अगर सुननी है तो सुन लीजिए। कि दिल टूट गया, दिल टूट गया, जख्म हुआ कोई बात नहीं, तुम रूट गए दर्द हुआ कोई बात नहीं, रूठने टूटने और जख्मों से ना सांस रुकती है ना जीवन थमता है, बल्कि फिर से टूट कर जख्मों के लिए होता है तैयार, क्योंकि उसे तो टूट टूट कर बिखरने की पड़ चुकी है आदत, और अब उसे अपने इन जख्मों से हो चुका है प्यार। वाओ, थैंक यू। So once again, thank you so much for coming on my show. You're welcome. You're most welcome. Bye-bye. Bye.